everyone. Good morning, good afternoon, good evening. Wherever you are, I am ACC Disha Chauhan, a proud FinTram. आज के वीडियो में we are going to be discussing how to clear ACCA in first attempt. So if you are interested in knowing that, keep on watching this video. तो बच्चों, हर कोई चाहता है clear करना अपने exams in first attempt. But there are many students जो ऐसा नहीं कर पाते. कुछ लोग second में करते हैं, third में, fourth में और even more than that. तो ऐसी क्या चीजें हैं जो वो बच्चे कर रहे हैं as opposed to those students who are clearing their exams in first attempt. Now it all depends on your planning and how you prepare. Number first thing आ जाती है having a focus, being regular and consistent. The students who clear the exam in the first attempt, they are focused. They are just not, you know, aiming to pass. पहले तो उनका aim थोड़ा high होता है. उनका aim सिर्फ ये नहीं होता कि बस मैं 50 ले आऊँ. दूसरा वो focused होते हैं. वो अपना पूरा duration, जो उनका preparation time होता है, उसमें focus रहते हैं. And they are determined to clear the exam. They are consistent with their studies. यानी कि वो decide कर लेते हैं जो भी आपका time frame है, right? कि अगर आप दिन में 2 घंटा पढ़ोगे, 3 घंटा पढ़ोगे, they make sure they are actually following that. And in case किसी दिन miss हो जाए, so they are making up for that. They are regular with their lectures, with the sessions, and with their studies. They never lack behind. They will never fall behind, and they make sure कि वो continuously, consistently पढ़ें. Number two thing is that they complete the entire syllabus and they revise. जो बच्चे first attempt में clear करते हैं ना, वो cherry pick नहीं करते हैं कि मैं सिर्फ ये parts पढ़ूँ, ये छोड़ दूँ, नहीं. वो हर चीज़ पढ़ते हैं, पूरा syllabus पढ़ते हैं और revise भी करते हैं. I myself also have cleared, you know, ACCA exams. मैं खुद एक ACCA member हूँ और मैंने अपने सारे exams first attempt में clear किए थे except for one. उस time पे मैं काफी सारे मतलब 3 exam दे रही थी and you know job भी था तो 1 exam नहीं हुआ but उसके अलावा I've always cleared all my exams in first attempt. तो मैं personal experience से भी कह सकती हूँ कि मैंने कभी कोई part नहीं छोड़ा and I made sure कि मैं पूरा syllabus पढ़ूँ और revise करूँ. Now before we move on to the next point, अगर आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया then please subscribe to our channel. It really motivates us and hit that notification button. Alright, अब आगे बढ़ते हैं. Another thing that they do is that they give mock exams. Yes, ये बच्चे mock exams भी देते हैं और practice भी बहुत करते हैं. Those students who clear in first attempt definitely give mock exams and they practice a lot of questions. सिर्फ क्वेश्चन देख के हमें लगता है हमें समझ आ गया, but that is not enough. It's never enough. You need to make sure आप सॉल्व कर रहे हो and you are practicing enough. अगर आप एक्चुअली में फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना चाहते हो, then make sure आप प्रैक्टिस कर रहे हो and very important mock exam. हम इतना बोलते हैं पर बच्चे फिर भी mock exams नहीं देते हैं. Please students, do give mock exams. ये बहुत important है. हर कोई चाहेगा फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हो जाए, यू नो, दोबारा वो सब क्यों पढ़ना. तो अगर आप वो एफर्ट से बचना चाहते हो तो अभी ज्यादा एफर्ट डालो, मॉक एग्जाम्स दो, प्रैक्टिस करो. नेक्स्ट थिंग इज दैट यू नीड टू बी कंफर्टेबल विद द एग्जाम पैटर्न स्ट्रक्चर. इन द सेंस कि अगर आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम दे रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली कैसे यू नो फंक्शन कर रहा है. एंड अगर आपको यू नो कोई डाउट्स है, आपको सीबी इतना यू नो श्योरिटी नहीं है यू नो कैसे टूल्स काम करते हैं, सो मेक श्योर यू आर प्रैक्टिसिंग ऑन इट. ऑल्सो FinTram Global जो है एक असिस्टेंट वीडियो भी देता है, यू नो, एक डेमो टाइप्स की कैसे सीबी एग्जाम होता है, सो दैट ऑल्सो रियली हेल्प स्टूडेंट्स आउट. अनदर थिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इफ यू वॉन्ट टू क्लियर इन योर फर्स्ट अटेम्प्ट इज ऑफकोर्स टाइम मैनेजमेंट. ये बच्चे जो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करते हैं, एम करते हैं कि एटलीस्ट पूरा पेपर कंप्लीट कर पाए. यू नो, व्हेन मैंने भी जब एग्जाम्स दिए, कई ऐसे एग्जाम्स थे जो मैं एकदम टाइम पे खत्म कर पाए, पर कुछ मैं एकदम लास्ट सेकंड तक आई वाज आल्सो राइटिंग एंड डूइंग इट. तो इट इज इंपॉर्टेंट कि आप अपना टाइम मैनेजमेंट रखो, लेकिन आई ऑलवेज मेड श्योर कि मैंने पूरा पेपर खत्म किया है, उस वजह से आई यूज टू क्लियर, यू नो. लेकिन कई बच्चे पूरा नहीं क्लियर यू नो अटेम्प्ट कर पाते हैं पेपर एंड उस वजह से वो फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं क्लियर कर पाते हैं.
एंड उसके लिए आपको मेक श्योर करना होगा कि टाइम मैनेजमेंट को आप अच्छे से हैंडल करो. और वो कैसे होगा भाई, प्रैक्टिसिंग. आप जितना प्रैक्टिस करोगे आपकी उतनी ही स्पीड बढ़ेगी. तो इसीलिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, यू नो आई कांट स्ट्रेस इनफ ऑन इट, कि आप प्रैक्टिस कर रहे हो, मॉक एग्जाम्स दे रहे हो. सो दीज आर सम यू नो टिप्स. इसके अलावा एक और टिप जो कि सिर्फ आप उससे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए होगी, वो है दैट यू आर स्ट्रक्चरिंग योर आंसर. नाउ दिस इज नॉट फॉर योर एमसीक्यूज और एमटीक्यूज, ये सिर्फ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए है. यू नो कई बार ऐसा होता है, हम कोई क्वेश्चन देखते हैं, हमें लगता है ओह इसका आंसर तो मुझे अच्छे से आता है, बट हम तुरंत स्टार्ट कर देते हैं उसको यू नो अटेम्प्ट करना एंड वी डू नॉट स्ट्रक्चर इट. तो आपने जो लिखा है अगर आप उसको थोड़ा प्रॉपरली स्ट्रक्चर करते ना, तो शायद आपको कुछ मार्क्स और ज़्यादा ही मिलते. यानी कि आप अच्छे से उसको इंट्रोड्यूस करो, उसके बारे में जो भी केस स्टडी है, अगर कोई लीडरशिप थ्योरी है तो उसको अच्छे से एक्सप्लेन करो एंड फाइनली कंक्लूड भी करो. इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपने जो आंसर्स हैं उनको एक स्ट्रक्चर दे रहे हो और जस्ट कुछ भी कहीं पे भी नहीं लिख रहे हो कि कोई पॉइंट कहीं फिर दूसरे पॉइंट कुछ आपने लिखा फिर उसको उससे लिंक करो, नहीं. इसलिए अटेम्प्ट करने से पहले क्वेश्चन एक बार सोचो कि मैं इसको किस वे में अटेम्प्ट करूंगा या करूंगी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. सो मेक श्योर यू आर स्ट्रक्चरिंग योर आंसर्स आल्सो. सो ये थे कुछ टिप्स जो कि होपफुली आपको हेल्प करेंगे टू क्लियर योर एसी से एग्जाम इन फर्स्ट अटेम्प्ट. एंड आई रियली होप कि यू नो आप कर पाओ. डू हिट द लाइक बटन अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा. वी एट फिनट्रैम ग्लोबल आर द गोल्ड अप्रूव्ड एसीसी लर्निंग पार्टनर्स जो कि हेल्प करते हैं बच्चों को अराउंड द वर्ल्ड फ्रॉम रजिस्ट्रेशन, कोचिंग एंड मेंटरिंग. सो गेट इन टच विद अस यू नो टू मेक श्योर जो आपकी जर्नी एसीसी की वो और स्मूथ हो जाए. टेक आवर डेमो सेशंस एंड जस्ट जॉइन अस. वेबसाइट की लिंक सब कुछ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप विजिट करो, एक बार डेमो तो लेके देखो. एंड डेफिनेटली अगर आपको कोई क्वेरीज हो रही है तो आप ये कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो और यू कैन ऑल्सो गेट इन टच विद द टीम एंड वी विल बी हैप्पी टू हेल्प यू. ऑल द बेस्ट. आप जब भी अपना एग्जाम दो मेक श्योर आप ये टिप्स को फॉलो कर रहे हो, बिकॉज हर कोई चाहता है राइट टू क्लियर देयर एग्जाम्स इन फर्स्ट अटेम्प्ट. I will see you soon. Till then, this is ACCA Disha Chauhan signing off.